एक बीवी की दुआ में बहुत ताकत होती है। वो जब अपने शौहर के लिए हाथ उठाती है तो आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। कभी वो अपने शौहर के लिए कहती है, या अल्लाह उसे हर बुराई से बचा ले। कभी कहती है, उसकी मेहनत में बरकत दे। कभी बस खामोशी से रोती है, मगर हर आंसू धुआं बनकर ऊपर चला जाता है। लोग समझते हैं कि मर्द ही घर चलाता है, मगर हकीकत ये है, घर उस वक्त तक चलता है जब तक बीवी की दुआ साथ होती है। क्योंकि जब एक सच्ची बीवी दिल से दुआ करती है